हिजर की तमाज़ुतें सहते सहते मैं फिराक की बुलंदियों को छूने लगी थी। रंज दुख दर्द जैसे मेरे ही घर के कुछ अफराद लगने लगे थे जिन्हें मुझसे बहुत चाहत थी। खुशियाँ जैसे रकीब को गले लगाने के बराबर महसूस होती थी। उसके ही ख्यालों में डूबी हुई दिन में भी अंधेरे तलाश करती थी। रूठी हुई मुरझाई सी बाल तक न बनाया करती थी। सजदों में यूं भी होता था अक्सर, लिपटकर ज़मीं के आंचल से रो दिया करती थी। सीखा ही नहीं उम्र भर उसके सिवा मांगना कुछ भी। दुआएं सभी उसे मांगने में ही खत्म हो जाया करती थी। ईद न जाने किस चिड़िया का नाम है, उसकी झलक की खुशी देखी है मैंने। जिंदगी जैसे हर नए सूरज के साथ साथ उसकी तलब बढ़ाने में मसरूफ मुझे दीवाना करती जा रही थी। इस कदर बिखर चुका था फासलों की दहलीज पे मेरा वजूद। चुनने अगर निकलती तो जमाने बीत जाते। फिर एक शब ऐसा हुआ, मेरी जात से उसकी जात तक जो उखड़ गए थे रास्ते, जो बढ़ गए थे फासले, यूं लिपट गए मेरी रूह के बाजुओं से जैसे मुझ में ही कहीं आके बस गया हो वो। जान जैसे फिर से भर सी आई हो, लम्स सारे जाग उठे, लहजों में फिर से खुमार आया। बातें ही जैसे बदल गईं, मुझे मुझ पे इख्तियार आया। अब अक्सर हंसती रहती हूँ, खुद से खेलती रहती हूँ। बदल गए हैं इस कदर अब रोज़ो शब मेरे, खुशियाँ जैसे ख्यालों की रोशन गलियों से निकलकर मेरी हकीकतों की रगों में हर सांस के साथ बढ़ती ही जाती हैं। अब ख्वाब सजाने लगी हूँ, बाल भी बनाने लगी हूँ। एक ख्वाहिश है मगर मेरी, सोते में भी बेचैन जो किए रखती है। धनक से भरे इन सुनहरी लम्हों की झील से लेकर आइंदा जिंदगी के दरियाओं के उस किनारे तक, जहाँ जीस्त भी निढाल होके अपना आप दूसरे जहां को सौंप देती है। उसके कदमों पे कदम रखती रखती, उसकी ज़ात के दरिया में बहती बहती सभी कुछ यहाँ छोड़ जाऊं, मैं आखिर दम तोड़ जाऊं।